السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے, اللہ تعالیٰ کے حفظ و امان میں ہوں گی. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما رب زدنی علما اللهم فقهنا في الدين آمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اس وقت وقت میں برکت دیں جس ٹائم پر آپ لوگوں نے اپنا وقت نکالا قرآن کے لیے, اور اپنی ایفرٹس کو آپ اس قرآن کو سیکھنے میں, اس کی ایک سورہ کا علم حاصل کرنے میں لگا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کی کوششوں کو قبول فرمائیں, آپ کو استقامت دیں شیطان کے مقابلے میں, آپ کے نفس کو مضبوط کریں کہ وہ آپ کی مدد کر سکے اور آپ شیطان سے لڑ سکیں. اللہ تعالیٰ بہت آسانیوں کا معاملہ فرمائے آپ کے لیے. ہمارے پاس ورس نمبر 61 ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناتی جنتیں ہیں, عدنی ابدی ہمیشہ رہنے والی, اللہ تی جن کا وعدہ, وعدہ عربی کا ورڈ بھی ہے اور اردو میں بھی وعدہ سیم ہے, وعدہ کیا ہے. الرحمن رحمان نے عبادہ اپنے بندوں سے, وہ کس کی طرف لوٹ رہی ہے, الرحمن کی طرف جس کے بندے ہیں ہم, بالغیب بن دیکھے غیب کی ایک جنت جس کا اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے. کیا آپ نے کبھی جنت کے بارے میں سوچا ہے, آپ کو کیسی جنت چاہیے, آپ نے اس کا کبھی ایک مائنڈ میپ کوئی ڈرا کیا ہے اپنے ذہن میں, آپ کو جنت دکھنے میں کیسی لگتی ہے. ایک بار سوچئے گا کہ آپ کو کیا کیا چاہیے. آپ کے ذہن میں نا دنیا کی چیزیں آئیں گی, وہ سینز آئیں گے جو آپ نے کبھی بچپن میں کارٹونز میں دیکھے ہیں, گرینری اور یہ سوئٹزرلینڈ, سوات, نران کا گان, کشمیر, یہ والے سینز آئیں گے نا. تو جنت ایسی نہیں ہے, جنت اس سے بہت زیادہ اوپر کی چیز ہے, بہت زیادہ پاک, بہت زیادہ شفاف, بہت زیادہ گرینری ہے جنت میں. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے انہو یقیناً کانا ہمیشہ سے ہے, وعدہ وعدہ اس کا, کس کا وعدہ, الرحمن کا جس نے اپنے بندوں سے وعدہ کیا, یہ ہو اس کی طرف ہی لوٹ رہی ہے, مأتیا پورا ہو کر رہنے والا. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں جنتیں ابدی جنتیں ہیں جن کا رحمان نے وعدہ کیا ہے اپنے بندوں سے, غیب کی جنتیں. کون سے ہیں رحمان کے بندے, کن سے آپ کے رب نے وعدہ کیا ہے, الرحمان. اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا اللہ نے وعدہ کیا ہے, اللہ اللہ تعالیٰ کا نام ہے نا, تو اللہ تعالیٰ نے یہ بھی نہیں کہا کہ الغفور نے وعدہ کیا ہے, الرحیم نے وعدہ کیا ہے. رحمان صرف استعمال کیا اس آیت میں کہ رحم کرنے والے نے, یعنی بہت کریم نے, بہت زیادہ جس کے پاس محبتوں سے جو بھرا ہوا لفظ ہے نا, اس کو اللہ تعالیٰ نے یوز کیا اور کہا ہے کہ ان سے جن کا رحمان نے اپنے بندوں سے وعدہ کیا ہے. ایک تو ہم اللہ تعالیٰ کا نام دیکھے تو رحمان جو یہاں پر یوز ہوا ہے, دوسرا عبادہ ہوں بندے اس کے, یعنی کہا کہ تمام لوگوں سے وعدہ نہیں, صرف رحمان کے بندے. رحمان کے بندے کون ہیں, اس کے بارے میں آپ نے فائنڈ آؤٹ کرنا ہے کہ قرآن میں رحمان کے بندے کون سے ہیں, ان کی کوالٹیز کیا ہیں. رحمان کے بندوں کی کوالٹیز آپ نے انشاءاللہ اپنی اسائنمنٹ سبمٹ کروانی ہے, میں آپ کو گروپ میں میسج کر رہی ہوں سیم ٹائم پہ. اس ویک میں میں نے جو لاسٹ آپ کی ساری اسائنمنٹس ہیں نا, اس کو بھی انشاءاللہ دیکھنا ہے کس نے پرسنلی سینڈ کی ہیں, کس نے گروپ میں سینڈ کی ہیں, اور اس کے اکارڈنگ پھر آپ کی جو مارکس ہیں نا وہ میں آپ کی شیٹ میں لگا دوں. آپ لوگوں کو سرٹیفکیٹس بھی تو چاہیے نا اس کورس کے, تو انشاءاللہ اس کے لیے آپ نے پھر اپنے اسائنمنٹس وغیرہ ٹاسک اپنے کمپلیٹ کرنے ہیں. آپ لوگوں کے لیسنس کی بھی اب نیکسٹ میں ایک ریڈنگ کروں گی, کیونکہ آپ لوگ بہت اچھا لیسن سناتے ہیں کچھ لوگ, تو جو جتنا اچھا سناتا ہے اس کے گریڈ پوائنٹس پھر اسی طرح سے ہوں گے. ہم اس آیت کو دیکھتے ہیں, اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں جنات عدنی ابدی جنتیں ہیں, سدا بہار جنتیں سچی توبہ کرنے والوں کے لیے ہیں, جیسے ہم نے لاسٹ آیت میں دیکھا جنہوں نے خالص توبہ کی تھی, جہاں سے انہیں منتقل نہیں کیا جائے گا کہیں پہ.
ना उनकी नेमतें खत्म होंगी, उनके लिए सदाबहार रौनकें कभी ना खत्म होने वाली खुशियां होंगी। अल्लाह ताला कह रहे हैं, अल्लाह दी वाद रहमान हूँ, जिसका वादा उनके रहमान ने किया। उन जन्नतों का वादा रहमान ने किया है और उसका वादा पूरा होकर रहने वाला है, क्योंकि वो अपने वादे की खिलाफ वर्जी नहीं करता। इबाद से मुराद वो बंदे हैं जो अल्लाह ताला की इबादत करते हैं, जबकि उसके बाहर से तो सभी अल्लाह ताला के बंदे हैं। अल्लाह ताला ने सबको पैदा किया, उन्हें रिस्क दिया, उनकी जिंदगी के लिए हर तरह के इंतजाम किए, लेकिन यहाँ अल्लाह ताला ने स्पेसिफिक कहा है अर रहमान, रहमान के बंदे, यानी रहमान ने अपने बंदों के साथ उन जन्नतों का वादा किया है जिनको बंदों ने ना देखा है और ना उनका मुशाहिदा किया है, फिर भी वो उस पर ईमान लाए और उसके हसूल के लिए कोशिशें करते रहे। रब रहमान ने अपने बंदों के ईमान बिल गैब की मजा फरमाई है, जो बिन देखे अपने रब पर उन्होंने यकीन किया। अल्लाह ताला ने कुछ भी इंसान को जन्नत में दिखाई ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा, और हमें कैसे पता चलता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत देखी हुई है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिराज के मौके पर जब गए थे तब रसूलुल्लाह को जन्नत और दोजख दिखाई गई, और उनमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत के बारे में भी हमें वहां हदीस से ही पता चलता है, बुखारी और मुस्लिम में रिवायात है मिराज वाली हदीस में कि रसूलुल्लाह को जन्नत और दोजख दिखाई गई, ताकि आप अपनी उम्मत को डराएं, अपनी उम्मत को रग़बत दिलाएं कि वो जन्नत के लिए कोशिश करें। और आपको पता है, आपको इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सलाम जब भेजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए, यानी अल्लाह ताला के दोस्त जो है वो आपको कह रहे हैं कि ऐ नबी, अपनी उम्मत को जाकर मेरा सलाम दीजिएगा और इनको बताइएगा कि जन्नत की जो मिट्टी है वो बड़ी जरहेज है और उसके लिए बस आपने कोशिश करनी है। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि रहमान के बंदे जिनके साथ अल्लाह ताला ने उनके गैप की मदद फरमाई, और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस तरह इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बताया कि जन्नत की मट्टी बड़ी जरखेज है, यानी उसके लिए हमें कोशिश करने की रगबत दिलाई गई। इस आयत करीमा में जन्नत के लिए तरगीब दिलाई गई है ना, कि आप उस जन्नत के लिए कोशिश करें, अबदी जन्नतें हैं जो हमेशा रहने वाली हैं। और फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं, यकीन उसका वादा हमेशा से पूरा होकर रहने वाला है, यानी जन्नत का वादा जरूर पूरा होना है, क्योंकि रब्बे रहमान ने ना तो वादे में रद्दोबदल करना है और ना ही वादा खिलाफी करनी है। अल्लाह ताला वादा खिलाफी करने वाले नहीं है। अल्लाह ताला ने सूरह मुजम्मिल की आयत नंबर 18 में फरमाया ना, आसमान उसमें फट जाने वाला है, अल्लाह ताला का वादा हमेशा से पूरा होकर ही रहने वाला है। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें अल्लाह ताला के वादों पर पुख्ता यकीन करने की तौफीक अता फरमाए और हमें अपनी जन्नत के लिए कोशिश करने की तौफीक अता फरमाए। नेक्स्ट देखेंगे आयत नंबर 62 है हमारे पास, ला यस्माउना, नहीं वो सुनेंगे। ये जो या है ना यहाँ पर, ये इंडिकेट करती है वो किस सेंस में, वो सुनेंगे, यस्माउ वो सुनते हैं, और ना ज्यादा के लिए है, वो सुनेंगे, यस्माउना वो सुनेंगे। अगर मैं यही कहूँ तस्माउना, तो तस्माउना का मीनिंग आएगा तुम सुनोगे, तुम सब सुनोगे, और अगर मैं कहूँ नस्माउना, नून लग जाए यहाँ पर स्टार्ट में बिल्कुल, तो क्या आ जाएगा, हम सब सुनेंगे। ठीक है, ये आपने याद रखना है, ये बेसिक अरबिक के रूल्स हैं। जब भी किसी फेल के स्टार्ट में या आएगा तो वो को रिप्रेजेंट करेगा, नून आएगा वो हम को रिप्रेजेंट करेगा, ता आएगा तो वो आप यानी तुम के सेंस में आएगा। ला यस्माउना, नहीं वो सुनेंगे, फीहा उसमें, अब हा किसी फीमेल की तरफ जा रही है, जन्नत की बात हुई थी ना, उस जन्नत में वो नहीं सुनेंगे। लव वन, कोई लव बात, लव कहते हैं बेहुदा बात को, गलत बात कोई भी, नेगेटिव, इल्ला सिवाय सलामा सलाम के, अल्लाह ताला कहते हैं वो उस जन्नत में कोई लव बात, कोई गलत बात नहीं सुनेंगे सिवाय सलाम के, वलहुम और उनके लिए रिज़्क़ुहुम, रिज़्क़ उनका, फीहा उसमें, बुकरातन सुबह, वशिया और शाम, अल्लाह ताला कहते हैं उस जन्नत में उनके लिए रिस्क होगा, रिस्क हम उनका रिस्क जो अल्लाह ताला की तरफ से मुकर्रर शुदा होगा, फीहा उसमें यानी कि जन्नत में वो सुबह और शाम उनको मिलेगा। जन्नतों में बहुधा कलाम नहीं होगा और सुबह और शाम रिस्क मिलेगा अल्लाह ताला की तरफ से। अपने बात कहते हैं कि वो उसमें कोई बातिल बात नहीं सुनेंगे, यानी जन्नत में फजूल फहश बेमानी कलाम नहीं सुनेंगे, क्योंकि
यानी वो जन्नत में बेफायदा लफ्ज और गुनाह पर मबनी बातें नहीं होगी, सिर्फ वो सलाम सुनेंगे, भलाई की बातें सुनेंगे, अल्लाह ताला का जिक्र सुनेंगे, यानी वो सिर्फ ऐसी बातें सुनेंगे जो हर ऐब से पाक होंगी, यानी जिक्र इलाही, सलाम, खुश सरूर बातें, चारत, दोस्तों के दरमियान खूबसूरत और अच्छी अच्छी बातें, रहमान का किताब, हूरों, फरिश्तों और उलमा के दिल रुबा आवाजें, सरगम गेर नगमात और नर्म अल्फाज सुनने को मिलेंगे, क्योंकि ये सलामती का घर है, यानी हर लिहाज से कामिल सलामती के सिवा कुछ भी नहीं होगा। अल्लाह ताला ने हमें बता रहे हैं और उनके लिए उसमें सुबह और शाम उनका रिस्क होगा, यानी उनके लिए उसमें रिस्क होगा, वहां लजीज मजीदात होंगे, खाना होगा, वो जो चाहेंगे तलब करेंगे, जब चाहेंगे जो चाहेंगे हमेशा मौजूद पाएंगे, उनकी तकमील, उनकी लज्जत और उनका हुस्न ये है कि ये मालूम औकात में होंगी, ताकि चीजों का वकूफ बा अजमत और उनका फायदा कामिल हो, यानी सुबह के वक्त और शाम के वक्त, यानी उनको एक्स्ट्रा भूख नहीं लगेगी कभी भी, उनका रिस्क सुबह और शाम का मुकर्रर होगा और उनको तलब भी उसी टाइम पर होगी। और देखिए अल्लाह ताला की जन्नत में टाइम टेबल भी सेट होगा, यानी ऐसा नहीं होगा जैसे हम लोग कभी सुबह उठ रहे हैं 6 बजे नाश्ता कर रहे हैं, कभी 11 बजे कर रहे हैं, कभी 12 बजे कर रहे हैं, ये नहीं होगा। अल्लाह ताला के हाँ हमारा एक पूरा स्केड्यूल बना होगा, टाइम टेबल होगा, डिसिप्लिन लाइफ होगी। आयत नंबर 63 में हमें अल्लाह ताला बता रहे हैं, दिल का ये अल जन्नत, जन्नत है अल्लाती जिसका नूरी तो हम वारिस बनाएंगे। मैंने आपको बताया था ना अभी कि या इंडिकेट करेगी वो किस सेंस में, ता तुम किस सेंस में, और नून नून इंडिकेट करेगा हम किस सेंस में, नूरी तो हम वारिस बनाएंगे, मिन इबादी ना अपने बंदों में से, मन जो काना है तकिया अल्लाह ताला से डरने वाला, तकिया का रूट तकवा वाला रूट है, ता कौफ या इसका रूट है तकिया अल्लाह ताला से डरने वाला, और नूरी सो में वा रा वाओ रा और ता रूट है, वारिस का रूट भी सेम यही है। अल्लाह ताला कहती है ये जन्नत है जिसका हमने वादा किया है, जन्नत की विरासत किसको मिलेगी, जिसके औसाफ और खूबियां अल्लाह ताला ने बयान किए हैं, जिसका वारिस अल्लाह ताला अपने बंदों में से उसे बनाएंगे तो अल्लाह ताला से डरने वाला होगा। जन्नत की विरासत नसब से नहीं मिलेगी कि आप फलां के बच्चे हैं तो आपको वो विरासत मुंतकिल हो जाएगी, अमल से मिलेगी। जन्नत की विरासत अल्लाह ताला से डरने वालों को ही मिलेगी, यानी ये विरासत उन लोगों को मिलेगी जो अल्लाह ताला से सवाब की उम्मीद रख कर फराइज अदा करते हैं और उसके अजाब के खौफ से नाफरमानियों से इज्तनाब करते रहते हैं। जन्नत की विरासत दायमी होगी, कभी उनसे किसी और को मुंतकिल नहीं होगी, और वहां से किसी और मुकाम पर ना मुंतकिल होना चाहेंगे ना उन्हें कहीं भेजा जाएगा। आपको मैंने एक और चीज अभी बतानी है, आप में जो अल्लाह ताला के बंदे हैं ना उनकी क्वालिटीज को तो आपने देखना है, और आप उनको कहाँ से देखेंगे, मैं आपको एक रिकमेंड कर रही हूँ सूरह अल मुमिनून, वहां से आपको ये अल्लाह ताला के बंदे नजर आएंगे कि वो कौन से बंदे होते हैं, उनकी क्या क्वालिटीज होती हैं। अल्लाह ताला से डरने की वजह से ईमान और यकीन में पुख्तगी आती है, अल्लाह ताला से डरते हुए इंसान अल्लाह ताला की वादे के लिए ईमान और तकवा का रास्ता अख्तियार करता है, अल्लाह ताला के डर की वजह से इंसान आजाद जिंदगी को अपने इरादे से अल्लाह ताला की पाबंदियों वाली जिंदगी बना लेता है, यूँ मुश्किल कुर्बानी का सबूत देता है जिसकी जजा जन्नत के सिवा कुछ नहीं है। तो अल्लाह ताला का डर हमारी जिंदगी में इतना जरूरी है, हम अल्लाह ताला के डर की वजह से ही नेक काम में एक दूसरे से सबकत ले जाने की कोशिश में कर सकते हैं। अल्लाह ताला आयत नंबर 64 में हमें बता रहे हैं, वमा और नहीं न तनजलू हम उतरा करते, नून का मीनिंग क्या है, हम तनजालू उतरा करते, इल्ला बगैर बी अम्री हुक्म के रब्बी आपके रब के, लहू उसी का है मा जो बैना आईदीना सामने है हमारे, वमा और जो खल्फना पीछे है हमारे, वमा और जो बैना जालिक दरमियान है उसके, वमा और कभी नहीं काना है रब का आपका रब नसीया भूलने वाला। अल्लाह ताला फरिश्ते अल्लाह ताला के हुक्म से नाजिल होते हैं, यानी अल्लाह ताला यहाँ फरिश्तों के बारे में बता रहे हैं, यानी फरिश्ते अल्लाह ताला के हुक्म के बगैर नाजिल नहीं होते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम से फरमाया, जैसा कि अब आप हमारी मुलाकात को आया करते हैं, इससे ज्यादा आप हमसे मिलने को क्यों नहीं आया करते, उस पर ये आयत नाजिल हुई और हम फरिश्ते नाजिल नहीं होते।
बस आपके परवरदिगार के हुक्म के उसी का मालिक है जो कुछ हमारे आगे है और जो कुछ हमारे पीछे है। ये बुखारी की रिवायत है 4731 नंबर पर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत कितनी करीम है, कितना प्यार हो गया होगा उनको जिब्राइल अलैहि सलाम से, जो मेरे रब का कलाम लेकर आता है वो मेरे पास वैसे क्यों नहीं आता। अक्सर बात जिब्राइल अलैहि सलाम ना वही लेकर उतरा करते थे अल्लाह तआला के हुक्म से पार्टी, और बाज़ औक़ात कोई मौके पे बात लेकर आया करते थे। सहाबे कराम के मजमे में बैठकर वो बातें कर रहे हैं ना, तो रसूलुल्लाह को किसी चीज का रिप्लाई करना है तो अल्लाह ताला फरिश्ते को भेज देते थे कि जाए जिब्राइल जाकर रसूलुल्लाह से ये कहते हैं आप, तो जिब्राइल आ जाया करते थे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेम टाइम पर उनको सुनते थे, उनसे बात किया करते थे और फिर आगे सहाबे कराम अलैहि सलाम को भी बताया करते थे। यहाँ से हमें पता चलता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत जिब्राइल अलैहि सलाम से बात करने की, जो है उनको सुनने की, उनसे बात करने की, उनसे कलाम की, एक तरह से उनको ये आदत भी हो गई थी। और इस वजह से उन्होंने हजरत जिब्राइल अलैहि सलाम से पूछा कि आप वैसे क्यों नहीं आते कभी मुलाकात करने के लिए, जैसे अभी आते हैं, कभी वही लेकर आते हैं, कभी कोई मैसेज लेकर आते हैं। तो अल्लाह ताला ने तब यह आयत नाजिल की, यानी फरिश्तों का इख्तियार नहीं है कि वो खुद बखुद आए जाए, वो अल्लाह ताला के हुक्म से आते हैं, जब उन्हें हुक्म दिया जाता है और अल्लाह ताला के हुक्म की नाफरमानी वो नहीं करते। और फिर फरिश्ते हमें क्या बता रहे हैं, एक चीज जो उनके कोल से वाजिया हो रही है वो क्या है कि उसी का है जो हमारे सामने है, उसी का है जो हमारे पीछे है, और आपका रब भूलने वाला नहीं है, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रब। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला क्या बता रहे हैं, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भूलने वाला नहीं है। जैसे अल्लाह ताला ने फरमाया ना, रसूलुल्लाह हज़रत जिब्राइल को यही कह रहे हैं ना कि आप आते क्यों नहीं वैसे कभी अलग अलग टाइम में, तो रसूलुल्लाह ये भी चाहते होंगे कि वो बार बार आते रहे, क्योंकि एक नबी को जब एक मैसेज मिलना शुरू होता है और वो राह रास वो रब की तरफ से आ रहा होता है, तो वो एक नबी के अंदर भी ये चीज आ जाती है कि अल्लाह ताला उनसे बात करते रहे, उन तक मैसेजेस आते रहे। और हर इंसान जब इल्म हासिल करता है तो उसके अंदर इल्म की तड़प पैदा होती है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर ये इल्म का शौक हमें नजर आता है कि रसूलुल्लाह पहले भी इस शौक में थे, यानी गारे हिरा में तशरीफ ले जाया करते थे और अकेले खलबत नशीनी इख्तियार करते थे। आपने अक्सर रिवायत में सुना होगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की इबादत किया करते थे। सबके दौर में तो नमाज नहीं थी, कुरान नहीं था, वो इबादत क्या थी कि अल्लाह ताला की याद में वक्त गुजारते थे, खलवत नशीनी करते थे ना, अकेले तन्हाई में टाइम गुजारना। तो यहाँ पर अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये चीज लाहक हुई कि आप मतलब आते हैं और कभी रुक जाते हैं, कभी कुछ टाइम में नहीं आते, तो अल्लाह ताला कैसे दिलासा दे रहे हैं, तसल्ली दे रहे हैं कि नबी आपको आपका रब भूलने वाला नहीं है। जैसे अल्लाह ताला ने सूरह दुहा में आयत नंबर 3 में फरमाया ना, जब एक मक्का में एक औरत ने कह दिया कि मोहम्मद के रब ने उसको छोड़ दिया है, तो अल्लाह ताला ने क्या कहा तब सूरह की आयत में, सूरह वद्दुहा की आयत में, वद्दुहा वल्लैली इज़ा सजा, दो कसमें खाई अल्लाह ताला ने और फिर कहा मा वद्दअका रब्बुका वमा कला, आपके रब ने आपको ना छोड़ा है और ना वो आपसे नाराज हुआ है। इतना प्यार है अल्लाह ताला को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि आपके रब ने आपको नहीं छोड़ा, आपसे आपका रब बेजार नहीं हुआ। आप जब 30th पारा पढ़े ना कभी, तो उसकी ट्रांसलेशन को जरूर पढ़ा करें, आपको पता चलेगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कैसे कैसे हालात थे मक्का में, कैसे कैसे वाकियात थे और किस तरह अल्लाह ताला प्यार किया करते थे, अल्लाह ताला की मोहब्बत में कैसी तमाम लोगों पर गालिब आ गई और रसूलुल्लाह को किसी और की तलब रही नहीं, किसी और की इतने रिश्ते, सगे रिश्ते, चचा ताया हिलाफ थे और इस्लाम नहीं लाए थे, तो उनके साथ भी रसूलुल्लाह को उनसे भी कोई फर्क नहीं पड़ा। बस मोहब्बत अल्लाह ताला से जब कायम हो जाती है इंसान को फिर इर्द गिर्द के माहौल की परवाह नहीं रहती, लेकिन उनकी नेचर काइंड थी, वो इस वजह से अपने चचाओं के लिए भी दुआ किया करते थे। हमें पता चलता है कि जब हमने मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में भी लास्ट में देखा तो मूसा अलैहि सलाम को भी अल्लाह ताला से बड़ी मोहब्बत थी, वो भी बस ऐसे ही उनको उनका दिल करता था तो वो वक्त से पहले ही अल्लाह ताला के पास चले गए थे, यानी अल्लाह ताला ने उनको एक फिक्स टाइम बताया था कि मूसा अपने तब मेरे पास आना है, मैं आपको शरीयत दूंगा, किताब दूंगा, तो मूसा अलैहि सलाम उस वक्त से पहले ही चले गए थे, यानी उनको अल्लाह ताला से बात करने का ना शौक लग गया था, तो बड़ा ही उनको ये होता था कि अल्लाह ताला के पास वो जल्दी पहुंचे ताकि जाकर वो बातें कर सके, बड़े ही लकी है मूसा अलैहि सलाम। हम देखेंगे आयत नंबर 65 में अल्लाह ताला हमें बता रहे हैं, रब समावाती रब है आसमानों का, वल अर्दी और जमीन का,
वमा, और जो बैनहुमा, दरमियान है उन दोनों के, फअबुदहू, चुनाचा आप इबादत करो उसकी, तो मीन्स उस रब की, वस्तौबिर, और पूरी तरह जमे रहो, ली इबादती ही उसकी इबादत पर, हल क्या तालम, आप जानते हो, मैंने आपको बताया था ना, अगर हम या आ जाए कि या अलामु, यानी आप तमाम लोग आ जाएंगे, वो लोग जानते हैं, तालमु तुम जानते हो या आप जानते हो, हम तुम की जगह आप भी यूज करते हैं, जबकि उसको रिस्पेक्टिव वे में हमने बुलाना होता है, ना अलामु हम जानते हो या हम जानते हैं, इस तरह से इसका मीनिंग आएगा, ताको आपने याद रखना है, तालमु आप जानते हो। लहू उसका, समिया कोई हम नाम, समिया का लफ्ज इसम से निकला है, अलिफ सीन मीम इसका रूट है, लहू उसका, समिया कोई हम नाम, अल्लाह ताला कहते हैं वो आसमान और जमीन का रब है, और जो भी उनका दरमियान है, यानी तमाम कायनात का खालिक और हाकिम अल्लाह ताला है। अल्लाह ताला ने कहा है असमावात, हमें जो नजर आता है ना वो असमा है, वो आसमान है, अल्लाह ताला आसमानों का कह रहे हैं, यानी सेवन स्काइज, ये एक स्काई को भी आप देखे ना, आप यहाँ से लाहौर या इस्लामाबाद या कराची या कहीं भी आप अपने सिटी से ट्रेवल करें, देखिए वहां से जहाँ से आपने शुरू किया था वहां जहाँ तक आपने खत्म किया, यही आसमान है, फिर आप इधर से ही अगर आप इन अ कंट्री के बजाय आप अब्रॉड चले जाए, वहां जाकर देखिए यही आसमान है, ये कितना बड़ा आसमान है, हर जगह फैला हुआ है, और ऐसे सात आसमानों का वो रहता है, और ये जमीन जो बिल्कुल छोटी सी है और इससे कई गुना बड़े सितारे सितारे दुनिया में मौजूद हैं, वो उनका भी रब है, और जो कुछ उनके दरमियान है, ये गैलेक्सी, ये यूनिवर्स, की सारी एक कायनात है ना, ऐसी बेशुमार कायनाते अल्लाह ताला ने बनाई हुई है, वो उनका भी रब है, वो आपको रब आपको क्यों बता रहा है कि आप उसकी बड़ाई को देखें, वो कितनी बड़ी जात है, और अल्लाह ताला कहते हैं फिर क्या आपको अपनी पहचान करवा के फिर अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं आपको, क्या आप क्या करो, फाबुदहू, चुनाचा आप उसकी इबादत करो, बस तौबे, और पूरी तरह जमे रहो, इबादत उसकी इबादत पर, कैसे आपने उसकी अकलियत का इजहार करना, आपने उसके हुक्म की पाबंदी करनी है, आपने वक्त पर अपने फराइज अदा करने हैं, आपने वक्त पर नमाज अदा करनी है, आपने कुरान की तिलावत करनी है सुबह शाम, आपने अजगार करने हैं खुद को बचाने के लिए, खुद को शैतान से बचाने के लिए, प्रोटेक्शन में आने के लिए आपने सुबह शाम शाम के अजगार करने हैं, अल्लाह ताला का जिक्र करना है, कोशिश करें कि जब आप नहीं है, आपके पास किचन में आप काम कर रहे हैं या आपके पास कोई काम नहीं, आप सोचती हैं कि चलो मैं इस टाइम पे ना कपड़े धो लेती हूँ, या मैं कोई डस्टिंग वगैरह कर लेती हूँ, या मैं अपनी कबर्ड को सेट कर लेती हूँ, उस टाइम पर भी आप अपनी कोशिश करें कि आप अपने पास अजकार लगा लें, तस्बीहात लगा लें, मैं आपके साथ इंशाल्लाह ग्रुप में भी शेयर करूंगी जो मैं अपने कामों के दौरान साथ लगा लेती हूँ, और उसको मतलब मैं सुनती रहती हूँ और मेरी जुबान पर ही रहते हैं, और फिर मैं वो पढ़ती रहती हूँ, और वो तस्बीह अल्लाह ताला को बहुत पसंद भी है, वो कलमे हैं जो अल्लाह ताला को बहुत पसंद है, अल्लाह ताला कहते हैं कि वो जमीन और आसमान का रब है, और जो कुछ उनके दरमियान है, चुनांचे आप उसकी इबादत करो और उसकी इबादत पर पूरी तरह जमे रहो, क्या आप उसका कोई हम नाम जानते हैं, यानी उसकी मिसाल जैसा, उस जैसा कोई आपको पता है, क्या आप तमाम मखलूक में कोई उसका हम नाम, कोई मुशाबत रखने वाला, कोई मुमासलत रखने वाली कोई हस्ती जानते हैं, अल्लाह ताला दरअसल ना इंसान को जो अकलन मालूम है, यानी आप भी कैसे फिक्र नहीं जानते जो अल्लाह ताला की बराबरी करने वाली है, क्योंकि वो रब है और दूसरे सारे मरबूब है, वो खालिक है और दीगर तमाम मखलूक है, और वो हर लिहाज से बेनियाज है और दीगर तमाम हर लिहाज से हर जात मोहताज है, वो कामिल है और हर लिहाज से कमाल मुतलिक का मालिक है। एक दफा ना किसी शख्स ने आकर सवाल किया लोगों से कि अल्लाह ताला ने अपने जैसा कोई और, अल्लाह ताला अपने जैसा रब भी तो बना सकते हैं ना, तो फिर वो क्या रब होगा, तो मुसलमान ना बड़े कंफ्यूज हो गए कि वाकई ये तो सवाल बंदे के जहन में आ सकता है, उन्होंने ये बात ना लोगों से, उस बंदे ने कही कि इनको ना इनके अकायद खराब करने हैं इससे, तो इसको इनको ये कह देता हूँ कि चलो आप कहते हो दुनिया में कोई रब नहीं है, तो अगर अल्लाह ताला खुद ही कोई रब बना दें तो फिर आप उसको तो मान लोगे ना कि वो रब है,
यानी दरअसल ये जो हिंदू हैं और ये जो लोग होते हैं ईसाई जो हैं, इनका मानना भी तो दरअसल यही है ना कि अल्लाह ने ईसा को बनाया, और मान वो लेते हैं कि ये अल्लाह की तकलीफ है, लेकिन वो कहते हैं कि नाउज बिल्ला ये बेटा है अल्लाह का। ठीक है, तो यहाँ पर अब जो हिंदू है उनका भी यही मानना है कि ये जो उनके क्या नाम है उनके जो भी हैं रामायण राम सीता वगैरह, उनको अल्लाह ने ही बनाया है, तो इस वजह से उनके अंदर स्पेशल क्वालिटीज है, सो वी वर्शिप देम। तो ये जो उनका कॉन्सेप्ट था ना, वो एक शख्स ने जब ये वाला सवाल किया ना कि अगर अल्लाह ताला किसी को खुद भी खुद अपने साथ एक और रब बना ले तो क्या उसकी इबादत हो सकती है, क्या वो रब माना जाएगा, तो क्या वो भी खाली का फिर। तो इसका इसका जवाब ना लोगों को नहीं मिलता था, लोग कंफ्यूज हो गए। उन्होंने एक हजरत अली के पास जाकर उनसे पूछा कि आप इस चीज पर रहनुमाई करना है, तो हजरत अली ने उनको सिंपल जवाब दे दिया कि चले हम इसकी बात को कंसिडर कर भी लेते हैं कि ठीक है अल्लाह ने एक और रब बना लिया, हम मान लेते हैं बना लिया, तो याद रखें अगर किसी को अल्लाह ने रब बना भी दिया ना तो फिर भी वो उसकी क्रिएशन रहेगी, वो क्रिएटर नहीं बन सकता कभी भी, वो खालिक नहीं बन सकता, क्योंकि खालिक एक रब भी है, वो अकेला है, वो जो उसने दूसरा बनाया भी होगा ना तो वो उसकी क्रिएशन होगी, वो उसका बंदा होगा, वो उसकी मखलूक में आएगा, वो उसके वाली सिफात पे कभी नहीं जा सकता। तो ये दलील बहुत बड़ी दलील है कि अल्लाह ताला खुद भी किसी को बना देना तो भी वो अल्लाह का बंदा ही रहेगा, वो अल्लाह की क्रिएशन कंसिडर की जाएगी, वो उसके बराबर नहीं जा सकती, उसके बराबर कोई है ही नहीं, वो अकेला है, वो वाहिद है। अल्लाह ताला ने इसीलिए कुरान में भी कह दिया ना कुल हुव अल्लाह हुआ, आप कह दो अल्लाह एक है, कह दो ये बात ऐसी कह दो कि जैसे पक्का यकीन है आपको, आप कह दो कि अल्लाह एक है, कुल हुव अल्लाह हुआ, अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा अल्लाह हुआ है, नहीं कुल हुव अल्लाह हुआ है, आप कहो लोगों को बगैर हेजिटेशन के कहो, आप बताओ लोगों को ए नबी कि अल्लाह एक है, इसमें कोई झूठ नहीं है, यानी आपको इस बात पे कोई पकड़ नहीं सकेगा, आप इस बात ये सच्ची बात है और आप तमाम लोगों को बता दो। तो यहाँ से हमें दलील मिलती है कि वो रब अकेला है, वो अगर किसी को बना भी देता है ना तो वो सब लोग उसकी क्रिएशन में आएंगे, वो एक वाहिद अकेला क्रिएटर है, जमीन का आसमान का तमाम चीजों का। आज हम लोग जो भी चीजें बनाते हैं, साइंटिस्ट कितनी तरक्की कर रहे हैं, वो कैसे कर रहे हैं, वो उसको अपनी क्रिएशन नहीं कह सकते क्योंकि उन्होंने वो चीजें पैदा नहीं की, उन्होंने वो चीजें अल्लाह की बनाई हुई चीजों को यूज करते हुए बनाई है। अगर कोई इलेक्ट्रॉनिक्स लेट सपोज किसी ने माइक्रोवेव बनाया, उसमें जो उसने एल्युमिनियम यूज किया, उसने कोई लोहे की चीजें यूज की, वो कहाँ से की, उसने अल्लाह की क्रिएशन से ली ना वो चीजें, उसने जो उसमें बिजली लेनी है वो कहाँ से लेनी है, वो पानी से बनेगी, और पानी कहाँ से आया है, आपके रब की तकलीफ है जिसने समंदर बनाए जिसने दरिया बनाए। तो अगर कोई आज लकड़ी की कोई चीज बनाता है तो वो उसको पैदा नहीं कर रहा, वो क्रिएटर सिर्फ रब की जात है, क्रिएशन दरअसल ये चीज है। अगर आप क्रिएशन वर्ड की डेफिनेशन को देखेंगे, क्रिएशन होती है कि आप एक चीज को कुछ भी ना हो और आप उसको पैदा करें। आज लोग कहते हैं हमने दरख्त उगाया, हमने लगाया और वो उग गया ना, बन गया वो पौधा, तो आपने उसके लिए कोई बीज तो लगाया था ना, खुद से बैठे ना एक जमीन पे और करें कोशिश के बीज के बगैर के पौधा बने, पानी के बगैर कोशिश करें ना पौधा बने, कैसे बनेगा, कभी भी नहीं बन सकता। अब वो अल्लाह की जात है जिसने कुछ भी नहीं था तो एक इंसान भी बनाया था, और फिर उस इंसान से दूसरा इंसान बनाया था, फिर उन दोनों के मिलाप से इंसान बनाए थे, वो रब की जात है जिसने हर चीज को जोड़ा जोड़ा बनाया, वो रब की जात है जिसने अदम से बिल्कुल कुछ भी नहीं था और सब कुछ क्रिएट किया था। इमेजिन क्या करें कभी कि आखिर अल्लाह ताला ने एकदम से दुनिया कैसे बनाई होगी जबकि कुछ भी नहीं होगा। आपके पास खाने पीने की चीजें मौजूद होती हैं, आपके पास चावल होते हैं, पानी होता है, नमक होता है, तो आप चावल बॉयल कर लेते हैं ना, चीजें होती हैं तो आप कुछ बनाते हैं। हमें हम लोगों को असबाब चाहिए होते हैं, उसको असबाब नहीं चाहिए, वो रब असबाब के बगैर सब कुछ कर सकता है। मरियम अलैहि सलाम के वजूद में ईसा अलैहि सलाम को बनाना भी उस रब के लिए मुश्किल नहीं था, उसने बगैर बाप के ईसा अलैहि सलाम को पैदा करके बताया कि देखो आई एम द क्रिएटर, मैं हूँ जो बना सकता हूँ, बिन बाप के भी पैदा कर सकता हूँ, आदम को बिन माँ के भी पैदा कर सकता हूँ, सो बिन माँ बाप के, ना माँ आदम अलैहि सलाम की ना बाप है आदम अलैहि सलाम का, तो किसने सिखाया आदम को सारे तरीके, अल्लाह ताला ने खुद आदम अलैहि सलाम को सब कुछ सिखा दिया। तो यहाँ से हमें पता चलता है कि अल्लाह ताला सब कुछ कर सकते हैं। आप देखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम तरबियत का निजाम कहाँ से हो रहा है,
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस मकसद में गए हैं, कहाँ से जाकर सीखा है इल्म, कहाँ से जाकर सीखी है तमाम बातें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी थे, यानी लिखना पढ़ना नहीं जानते थे, उनको लिखना पढ़ना नहीं आता था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब हजरत इब्राहिम ने आकर कहा, एक तो रहा था, उन्होंने कहा मैं नहीं जानता, माँ आना भिकारी, मैं लिखा पढ़ा नहीं हूँ। तो फिर अल्लाह ताला ने उनको सिखाया, खुद रब्बिर रहमान ने उनकी ट्रेनिंग की, उनकी एजुकेशन जो थी सारी वो रसूल अल्लाह की, अल्लाह ताला के जिम्मे थी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अपनी जात की सही पहचान करवाए, हमें तौफीक दे कि हम अल्लाह ताला की जात को समझें, अल्लाह ताला को पहचानें, अपने रब की पहचान करें दुनिया में, ताकि जब आखिरत में हम अपने रब को सामने देखें तो हम उस वक्त एकदम ही सजदे में चले जाएं कि हमारे रब, हमें दुनिया में हम तुझे नहीं देख सकते रब, हम तुझ पे दुनिया में यकीन करते थे रब, हमें पता है तू कितनी बड़ी जात है, ये जमीनों आसमान ये सब कुछ तूने बनाया, हम दुनिया में तेरे वादों पर यकीन किया करते थे, हम दुनिया में पढ़ा करते थे कि तूने आसमान बनाए, हमें दुनिया में यकीन था कि तू एक दिन हमें अपने सामने खड़ा करेगा, तू एक दिन ये हशर का मैदान लगाएगा और हम तेरे सामने आएंगे। अरे रहमान, जब तूने हमें कुरान में बताया था ना कि जब 8 फरिश्ते उसका तख्त लेकर उतरेंगे जमीन पर, तो हमें उस वादे पर यकीन था कि एक दिन तो हमारे सामने आएगा, और ए हमारे रब, हमें यकीन है कि तू हमारे साथ रहम का मामला फरमाएगा, क्योंकि तूने कहा था मैं अपने बंदों के साथ बड़ा रहीम। ये मोहब्बत, ये पहचान आपने आज करनी है, उस वक्त सामने देखकर तो तमाम लोग करेंगे, सामने देखकर तो फिरौन भी कहेगा रब तू तू रहमान है, तू रहीम है, लेकिन आज फायदा होगा, आज रब के साथ ताल्लुक कैसा, वो तब काम आएगा। जो आज सजदे करने वाले होंगे वो उस दिन रहमान को देख कर सजदे में गिर जाएंगे, जो आज सजदे नहीं करते वो उस दिन उनकी कमरें अकड़ जाएंगी, वो दिल से चाहती होंगी कि वो झुकें सजदा करें लेकिन वो नहीं कर सकेंगे। तो अल्लाह ताला से अपना ताल्लुक कैसा बना लें, अल्लाह ताला से बात किया करें, किसी इंसान को अल्लाह ताला को, जब इंसान को अल्लाह ताला से मिलने का शौक लगता है ना तो अल्लाह ताला को भी उससे मिलने का शौक लग जाता है। तो ये वाली बात सुनकर हजरत आयशा ने कहा था कि यार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम तो कभी भी मरना नहीं चाहते, कोई भी इंसान ख्वाहिश नहीं करता कि वो इस दुनिया से चला जाए। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि रब से मिलने का शौक यही है कि आप उसको याद रखें, आपको इस बात का यकीन रहे कि आपने उस रब से मिलना है एक दिन, वो आपका शौक आपके रब में देखना है और उस पर आपको उच्चर से नवाजा जाएगा। आयत नंबर 66 हम देखेंगे, वो या कूलू, और कहता है वो, या कमीनी वो किस सेंस में आएगा, वो कहता है कौन, अल इंसानो इंसान कहता है, आ क्या, ईजा जब, मा मित्तु मर जाऊंगा मैं, ला सोफा, ला का मतलब वाकई सोफा जल्द ही, उखराजू निकाला जाऊंगा मैं, हय्या जिंदा करके, अल्लाह ताला कहते हैं, और इंसान कहता है कि जब मैं मर जाऊंगा तो क्या मैं तब वाकई जिंदा करके निकाला जाऊंगा। इंसान के दिल में ये सवाल क्यों पैदा होते हैं कि जब मैं मर जाऊंगा तो दोबारा उठाया जाऊंगा, यानी बासत्ता आखिरत के घर का और अल्लाह ताला की मुलाकात का इंकार करने वाला कहता है, इंसान के दिल में ये सवाल कि जब मैं मर जाऊंगा दोबारा उठाया जाऊंगा, बख्त की वजह से पैदा होता है। अल्लाह ताला ने ऐसे इंसानों की बात को काबिले ताज्जुब करार दिया है जो दोबारा उठाए जाने पर हैरत का इजहार करते हैं। अल्लाह ताला ने कहा है कि वो ऐसे कहते हैं कि क्या हम वाकई उठाए जाएंगे। सूरह नाजियात की आयत में आयत नंबर 10-14 में अल्लाह ताला फरमाते हैं ना कि वो कहते हैं कि अब बिला शुबा हम वाकई पहली हालत में वापस लौटाए जाने वाले हैं, क्या जब हम वो सीधा हड्डियां हो जाएंगे। उन्होंने कहा तब ये वापसी तो बड़े खसारे वाली है, चुनाचा वो तो बस एक डांट होगी, फिर अचानक वो एक खुले मैदान में जाके जमीन पर बसने वाले तमाम लोगों के पास जिंदगी नहीं होगी, और फिर रब उनको जिंदगी देगा, अल्लाह ताला उन्हें अपने सामने खड़ा कर देंगे एक इंसान बनाकर। आपको क्या लगता है कैसे एक इंसान बनता है ना, आप एक माँ के पेट में देखें बच्चा कैसे स्टार्टिंग के मंथ में वो क्या होता है, बाद में क्या होता है, बाद फिर क्या होता है, और फिर जब वो इस दुनिया में आता है उसके बाद वो फिर कैसे, उसकी ग्रोथ कौन करता है। आप रात को अपने बच्चे को सुलाते हैं, आपने किसी दिन ऑब्जर्व किया कि आज मेरा बच्चा इतने इतना उसका जो इंचीज है वो इंक्रीज हो गया उसकी बॉडी के, आप कभी नहीं देख सकते, आप कभी इसको मेजर नहीं कर सकते। अल्लाह ताला की जात ने जिंदा इंसान मुर्दा से जिंदा करते हैं।
जब हम कुछ नहीं थे उसने हमें बनाया, जब हम कुछ नहीं होंगे मर जाएंगे, मिट्टी हो जाएंगे, हड्डियां अलग हो जाएंगी जिस्म से, उस दिन भी वो हमें जिंदा करने पर काफी है, हम निकाले जाएंगे, वो हमें निकालेगा कब्र से। सूरह रौद की आयत नंबर 5 में अल्लाह ताला कहते हैं, और अगर तुम ताज्जुब करो तो ताज्जुब के काबिल उनकी ये बात है कि क्या जब हम मर कर मिट्टी हो जाएंगे तो क्या वाकई हम यकीनन नहीं तकलीफ में होंगे। ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने रब का कुफर किया, और यही वो लोग हैं जिनकी गर्दनों में तोप होंगे, और यही आग वाले हैं और उसमें वो हमेशा रहेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इन आयात में जो आग वाले लोगों का जिक्र है, हमें उन चीजों से, उन आखिरत की खौफनाकियों से बचा लें, और हमें पुख्ता यकीन करने की तौफीक अता फरमाएं कि हम अपने रब की जात पर मुकम्मल यकीन रखें कि वो रब हमें जिंदा करने पर भी कादिर था, वो हमें मारने पर भी कादिर है, वो हड्डियों से एक जिंदा इंसान बनाने पर भी कादिर है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको इन आयात का सही फहम नसीब फरमाए, आपकी कोशिशों को कबूल फरमाए, आपकी जिंदगी में बरकत दें, आपके घरानों में बरकत दें। आमीन। यहाँ तक आपका लेसन है, नेक्स्ट इंशाल्लाह हम अपने नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.